स्टार्ट। चलो अभी देखते हैं इसका ऑपरेशन कैसा है। यहाँ पर इन्होंने एक लॉकिंग सिस्टम दिया है। सो वी हैव टू पुल इट डाउन, दिस कम्स आउट, ये बाहर आता है। फिर अपने को ऐसे खड़ा करके ये 2 फिंगर्स से पुल करना है। ये पुल हो गया। जैसे कि मैंने बताया कि इसमें डबल लोडिंग सिस्टम है, वापस इसको पुश करना है। ये लॉक वापस आके इसमें लॉक होना चाहिए, तब आपकी राइफल उसमें लोड होएगी। ये लोड होने के बाद ही इसकी मैगज़ीन ओपन होएगी। मैगज़ीन ओपन करने के लिए ये एक नॉब है, ये नॉब को प्रेस करेंगे तो मैगज़ीन ओपन होएगी। ये इसकी मैगज़ीन है। इसमें डबल फंक्शन दिया है। ये एक जो होल है इसमें पैलेट जाएगा और ऊपर के जो स्लॉट्स हैं उसमें एक साइड पे 9 जाएंगे BBLs और दूसरी साइड पे 9 BBLs जाएंगे। टोटल 18 BBLs एक टाइम पे लोड हो जाएंगे, इसीलिए इसको 18 शॉट ऑटोमेटिक बोलते हैं। बंद हो गया। जैसे कि ये लोड है, आपने देखा लोड है। ये ट्रिगर लॉकिंग सिस्टम भी दिया है इसमें। इसको इस तरह से प्रेस कर दिया तो अब ये ट्रिगर लॉक हो गया, ये फायर नहीं होएगी। अनलॉकिंग सिस्टम यहाँ से दिया है, इसको इस तरफ प्रेस कर देंगे तो ये अनलॉक हो जाएगी। अभी हम इसको फायर करके दिखाएंगे। ये जैसे कि ये गन लोडेड है, मैगज़ीन ओपन हो सकती है इसकी। अब मैं बताता हूँ आपको कि पैलेट किस तरह से डालना है। ये पैलेट का स्कर्ट बोलते हैं इसको। हॉलो चीज़ हमारे को दिखना चाहिए डालने के टाइम पे, और जो राउंड हेड है इसका, पैलेट का राउंड हेड, वो अंदर जाना चाहिए इस तरह से। पूरा अच्छे से बैठना चाहिए पैलेट, ताकि हमारी मैगज़ीन आराम से बंद हो। अब मैं आपको इसको फायर करके इसकी एक्यूरेसी बताता हूँ। तो फ्रेंड्स, आपने देखी इसकी एक्यूरेसी, बहुत अच्छी परफेक्शन वाली गन है, पावरफुल है। तो किसी को चाहिए रहेगी तो मैं अपनी डिटेल्स बताता हूँ, उस पर आप लोग कांटेक्ट कर सकते हैं या आ भी सकते हैं शॉप पे, कॉल भी कर सकते हैं। थैंक यू।